नमः शिवाय। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी जुकाम के बारे में, जो आमतौर इस मौसम में बहुत ज़्यादा कॉमन है। इन गर्मियों के दिनों में जब भी आप, कई बार आपने नोटिस किया होगा, एसी से आप बाहर जाते हैं या बाहर से धूप में आने के बाद आप घर में कूलर या पंखे के सामने जाते हैं या एसी के सामने जाते हैं तो एकदम से आपका गला ख़राब हो जाता है। बच्चों में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमन रहती है। ठंडा पानी पी लिया, एकदम से गर्मी में खेल कर आए हैं बच्चे, उन्होंने ठंडा पानी पी लिया या पसीने में पानी पी लिया या कुछ भी आपने तला फला खाया उसके बाद पानी पी लिया, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमन रहती है इन गर्मियों के मौसम में। खांसी जुकाम बच्चों में तो बहुत ज़्यादा कॉमन रहता है। तो आज इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। खांसी जुकाम को हम मेडिकल लाइन में इन्फ्लुएंजा भी कह देते हैं, कोराइज़ा भी कह देते हैं। ये एक तरीके का फ्लू होता है एंड हम अगर एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं तो हमें इसके होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो ये ईज़िली हमें हो जाता है अगर हम किसी के कांटेक्ट में आते हैं, तो इसलिए बच्चों का बचाव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसके सिम्टम्स भी बहुत कॉमन रहते हैं, कई बार सब में अलग अलग आते हैं। जैसे कि मेनली जो ज़्यादातर सिम्टम्स आते हैं वो होते हैं जैसे सिर दर्द होना, फीवर वाली फीलिंग रहना, पूरी बॉडी में दर्द रहना या कमज़ोरी महसूस होना, आँखों में कई बार भारीपन महसूस हो जाता है, नाक से डिस्चार्ज मतलब नाक का बहना, नोज़ से डिस्चार्ज होना है, एक्सपेक्टोरेशन होना, कई बार माउथ से एक्सपेक्टोरेशन होना है, गले में दर्द होना। तो ये सारे सिम्टम्स कॉमन रहते हैं। होम्योपैथी वैसे तो देखा जाए तो हर एक के सिम्टम्स के ऊपर डिपेंड करती है। तो पहली चीज़ तो ये आप बिल्कुल ध्यान रखिए, अगर फैमिली में 4 मेंबर्स को है, जैसा मैंने बताया कि सिम्टम्स हर किसी को अलग अलग आ सकते हैं। किसी को सिर्फ 2 सिम्टम्स प्रेजेंट होते हैं, किसी को बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं, उनमें भी वेरिएशंस देखी जाती है। मतलब आपको नींद ज़्यादा आ रही है, किसी को नींद बिल्कुल नहीं आ रही है, किसी को गले में दर्द है और किसी को सिर्फ नाक से डिस्चार्ज हो रहा है, मतलब नाक बह रही है। तो ऐसे में मतलब हर किसी की अलग अलग दवाई हो जाती है। होम्योपैथी इंडिविजुअलिटी पर वर्क करती है। तो ऐसा कभी नहीं होता कि अगर आपको चारों को कोल्ड हुआ है, कोराइज़ा हुआ है, तो आपकी सबकी एक दवाई होगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता। तो आज हम आपको होम्योपैथी दवाइयाँ किन बेसिस पे दी जाती है, क्या क्या सिम्टम्स उनके मेन रहते हैं और इसमें कौन कौन सी दवाइयाँ जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहती हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। कोराइज़ा के लिए सबसे पहले नंबर पर आती है दोस्तों जो दवाई है वो है आर्सेनिक एल्बम। इसे हम प्रिवेंटिव तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। आर्सेनिक एल्बम वहाँ पर बहुत अच्छा काम करती है जहाँ पर हमें लगता है कि सडन टेम्परेचर चेंज होने की वजह से, फॉर एग्ज़ाम्पल आप धूप से एकदम से एसी में आए या एसी में एकदम से बाहर चले गए, या आपने पसीने में ठंडा पानी पी लिया, या आप एकदम से भीग गए पसीने में, तो वहाँ पर आपको जब खांसी जुकाम हो जाता है एकदम से, तो वहाँ पर ये आर्सेनिक एल्बम बहुत अच्छा वर्क करती है। आर्सेनिक एल्बम में देखा जाता है जहाँ पर भी आपको खांसी जुकाम होता है, साथ में छींकें आने शुरू हो जाती हैं, तो पेशेंट में बहुत ज़्यादा बेचैनी और साथ में रेस्टलेसनेस देखने को मिलती है। तो ये दोनों बहुत ज़्यादा मार्क्ड सिम्टम रहते हैं। जहाँ पर पेशेंट बहुत ज़्यादा बेचैन रहता है वहाँ पर आर्सेनिक एल्बम बहुत अच्छा वर्क करती है। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो हमारी दवाई आती है वो है जलसीमियम। जलसीमियम भी जहाँ पर टेम्परेचर चेंज होने के बाद आपको कोराइज़ा हो जाता है वहाँ पर बहुत अच्छा वर्क करती है। लेकिन इसमें और आर्सेनिक में एक बहुत ही मेजर डिफरेंस है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। आर्सेनिक एल्बम में क्या होता है, जब भी आप जैसे एकदम से आपने पानी पिया ठंडा तो तुरंत आपका गला ख़राब हो गया, आपको महसूस हो गया कि आपका गला ख़राब हो रहा है, तो वहाँ पर आर्सेनिक काम करती है। लेकिन जलसीमियम में क्या होता है, अगर आपने अभी पानी पिया है तो आपका गला शाम को ख़राब होगा या फिर नेक्स्ट मॉर्निंग ख़राब होगा। अगर आपने दोपहर में पानी पिया है तो शाम तक सिम्टम्स आएंगे या अगले दिन तक सिम्टम्स आएंगे। तो यहाँ पर डिसीज़ की प्रोसेस है वो स्लो रहती है। तो इस वजह से आपको मतलब जहाँ पर भी आपको लगता है कि आपने कल कुछ खाया था एंड उसके बाद आज आपको प्रॉब्लम आ रही है, या कल आप भीग गए थे और आज आपको सिम्टम्स आ रहे हैं, तो वहाँ पर जहाँ पर डिसीज़ की प्रोग्रेस स्लो रहती है तो वहाँ पर जलसीमियम बहुत अच्छा वर्क करती है।
जलसीमियम में साथ में देखने को मिलता है कि आपकी आँखों के ऊपर भारीपन बहुत ज़्यादा रहता है। आपको साथ में सिर दर्द बहुत कॉमन हो सकता है, एंड अगर सिर दर्द नहीं है लेकिन तब भी आपकी आंखें बहुत ज़्यादा भारी रहती है कि जैसे नींद आएगी और नींद नहीं भी आ रही है। तो आंखों पर जहाँ पर भारीपन रहता है वहाँ पर जलसीमियम बहुत अच्छा वर्क करती है। इसके बाद हमारी जो रेमेडी आती है वो है इन्फ्लुएंजिनम। इन्फ्लुएंजिनम भी हम वहाँ पर यूज़ करते हैं जहाँ पर हमें प्रिवेंटिव मेजर्स पर यूज़ करनी रहती है। लाइकवाइज अगर फैमिली में 3 मेंबर को हो गया या 2 मेंबर को हो गया तो बाकी मेंबर्स को हमें जहाँ पर प्रोटेक्ट करना है, जिन्हें ईज़िली हो जाता है, तो वहाँ पे इन्फ्लुएंजिनम हम दे सकते हैं। वहाँ पर ये मतलब बाकी लोगों को होने से बचा लेती है, तो वहाँ पर ये बहुत अच्छा वर्क करती है। साथ में ट्रीटमेंट के स्टार्ट करने में भी ये बहुत अच्छा वर्क करती है। अगर हमारे सिम्टम्स मैच करते हैं तो वहाँ पर भी हम दे सकते हैं। ये जो ड्यूरेशन है कोराइज़ा की, जो कोल्ड हुआ है उसकी ड्यूरेशन कम कर देती है एंड बहुत जल्दी उनको ठीक कर देती है। इसके सिम्टम्स क्या रहते हैं? छींके आना, नाक का बहना, सिर दर्द होना, एंड इनफैक्ट कोल्ड के जितने भी सिम्टम्स हो वहाँ पर आप स्टार्टिंग में इन्फ्लुएंजिनम के बारे में सोच सकते हो। अगर आपको कोई और रेमेडी समझ में नहीं आ रही है कि किस वजह से हुआ है या कैसे हुआ है, तो वहाँ पर इन्फ्लुएंजिनम आप दे सकते हो। ये आपके जो ड्यूरेशन है बीमारी का उसको कम कर देती है एंड ईज़िली आपको ठीक कर देती है। इसके बाद जो हमारी 4th रेमेडी है वो आती है एलियम सिप्पा। एलियम सिप्पा के अंदर क्या होता है? एलियम सिप्पा के अंदर जो भी आपका डिस्चार्ज होता है वो कोरोडिंग होता है, मतलब जो आपके नाक जो बहती है वो नाक के अंदर बहुत ज़्यादा खारिश करती है, एंड साथ में जो नाक के आसपास की स्किन है, मतलब जो आपके अपर लिप है वहाँ पर भी, मतलब जो आपकी स्किन है उसको ड्राई कर देती है, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा खारिश होती है। तो वो जो डिस्चार्ज होता है वो बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है एंड उसकी वजह से जो आपकी नोज़ है वो बहुत ज़्यादा सोर हो जाती है। तो वहाँ पर एलियम सिप्पा बहुत अच्छा वर्क करती है जहाँ पर भी ऐसी प्रॉब्लम आ रही होती है। तो यहाँ पर एलियम सिप्पा के बारे में हम सोच सकते हैं। इसके बाद हमारी नेक्स्ट रेमेडी आती है यूफ्रेशिया। यूफ्रेशिया ऑफिसिनालिस। यूफ्रेशिया में क्या रहता है? आपको कोराइज़ा के कॉमन सिम्टम्स तो रहते ही रहते हैं, जैसे कि नाक बहना, आपको छींके आना, गले में दर्द होना, लेकिन साथ में जो इसमें कॉमन सिम्टम रहता है एंड बहुत ज़्यादा मार्क्ड है जो इस रेमेडी का, वो रहता है कि आपको आइज़ में भी डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है, मतलब आँखों में भी आंसू आना शुरू हो जाते हैं, आँखों में खारिश होना या आँखों में साथ में जलन होना या आँखों में इरिटेशन होना। तो वहाँ पर आप यूफ्रेशिया दे सकते हो, वहाँ पर ये बहुत अच्छा वर्क करती है। जलसीमियम में आँखों में भारीपन रहता है लेकिन खारिश होना या ऐसा आँखों से पानी आना ऐसा कोई सिम्टम नहीं रहता, लेकिन जहाँ पे यूफ्रेशिया हम देते हैं वहाँ पर आँखों में खारिश होना, आँखों में लालीपन आना या आँखों में रड़क महसूस होना या आँखों से पानी भी साथ में बहना शुरू हो जाता है नज़ले के वक्त, तो वहाँ पर यूफ्रेशिया बहुत अच्छा वर्क करती है। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट रेमेडी आती है वो है बेलाडोना। बेलाडोना के अंदर क्या होता है कि जब भी आपको कोराइज़ा होता है तो वहाँ पर सिर दर्द बहुत ज़्यादा मार्क्ड रहता है। आपको जहाँ जब भी खांसी जुकाम होते हैं, गला ख़राब होता है, तो साथ में आपको सिर दर्द भी रहना शुरू हो जाता है। सिर दर्द भी ऐसा होता है कि जहाँ पर आपको भारीपन महसूस होता है या कई बार वॉयलेंट वाला हेडेक आपको हो जाता है, मतलब सिर दर्द बहुत ज़्यादा रहना शुरू हो जाता है, तो वहाँ पर बेलाडोना बहुत ज़्यादा वर्क करती है। बेलाडोना पेशेंट बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाता है जब भी उसको खांसी जुकाम या किसी भी तरीके की बीमारी आती है, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन देखने को मिलता है। वैसे तो वो नॉर्मली बहुत शांत स्वभाव के लोग होते हैं, लेकिन जब उन्हें बीमारी आती है तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लग जाते हैं या चिड़चिड़ापन उनमें दिखाई देता है, तो वहाँ पर बेलाडोना वर्क करती है बहुत अच्छे से। बेलाडोना पेशेंट में आप देखोगे साथ में उनका फेस बहुत ज़्यादा रेड हो जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। आपका मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।